हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते होंगे आप लोग अच्छे होंगे। तो इधर रात से ही बारिश हो रही है और इधर खेत का नज़ारा देख रहे हैं, पूरा पानी पानी हो गया है, पूरा पानी भर गया है। देखिए हर जगह पानी पानी नज़र आ रहा है। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि कहाँ कहाँ बारिश हो रही है। देखिए पानी पानी, रात से ही बारिश हो रही है, इधर पूरा पानी पानी हो गया। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कहाँ कहाँ बारिश हुआ है। इधर तो पूरा बारिश हो रही है रात से ही, कहीं जाने में भी मुश्किल हो गया है। तो आप लोग कमेंट करके बताइए किधर किधर बारिश हो रहा है। हर हर महादेव, जय माता दी। आप लोग सपोर्ट कीजिए।